Radhika Gaur with the session number 3 of your chapter Electricity, and in this session we are here going to discuss about circuit diagram and Ohm's law. So guys, session number 2 तक हमने ये discuss किया कि electric current क्या होता है, electric charge क्या होता है, electric potential क्या होता है and electric potential difference क्या होता है. अभी हम थोड़ा advance होते हैं, अभी हम circuit diagrams के बारे में study करना start करते हैं. तो अभी इस session में हम वही discuss करने वाले हैं about circuit diagram and the Ohm's law. So let's start our session with circuit diagram. So the thing is that सबसे पहले आता है हमारा circuit diagram की study करने से पहले electric circuit actually में होता क्या है? It is a closed and continuous path through which electric current flows is known as electric circuit. Clear? कोई भी closed और continuous path जिसके through electric current flow होता है उसे हम electric circuit बोलते हैं. That is कोई भी हमारा path ठीक है जिसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो पाए. तो किसके थ्रू इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो पाएगा? वो तभी हो पाएगा यदि जो पाथ है हमारा वो कंटीन्यूअस है और क्लोज्ड है. तो सिंपली अ क्लोज एंड कंटीन्यूअस पाथ थ्रू व्हिच इलेक्ट्रिक करंट फ्लोज इज नोन एज अ इलेक्ट्रिक सर्किट. इज दैट क्लियर टू यू? एंड ऑल्सो इट हैज वेरियस कंपोनेंट्स इंक्लूडिंग अ सोर्स ऑफ करंट, अ लोड, अ की, ऑब्वियसली अ फ्यूज, ऑल कनेक्टेड थ्रू द कनेक्टिंग वायर्स. जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है उसके काफी सारे कंपोनेंट्स होते हैं. लाइक उसमें एक सोर्स ऑफ करंट रहता है, एक लोड रहता है, एक की रहती है, फ्यूज रहता है, और ये सारे के सारे कंपोनेंट्स कनेक्टिंग वायर्स के थ्रू कनेक्टेड रहते हैं. इज दैट क्लियर? दैट इलेक्ट्रिक सर्किट हैज वेरियस कंपोनेंट्स इंक्लूडिंग अ सोर्स ऑफ करंट, अ लोड, अ की, अ फ्यूज, ऑल कनेक्टेड थ्रू कनेक्टिंग वायर्स. The connected wires are generally made of copper. जो हमारे जितने भी हमारे connecting wires होते हैं वो generally copper के बने होते हैं. समझ में आया? Another thing is that when the key is closed, then the circuit is called closed circuit. जैसे ही हम key को close कर देते हैं तो जो circuit होता है that is called closed circuit. उसे हम closed circuit कहते हैं. Closed circuit का meaning क्या होता है? This means that the current would flow through the circuit to operate the device. इसका मतलब ये होता है कि अब जो current है वो flow करेगा circuit से to operate the device. That is simply जब circuit close होगा तभी उसके through current flow होगा. यदि circuit close नहीं होगा तो उसके through current flow नहीं होगा. Is that clear? That when the key is closed, then the circuit is called closed circuit. This means that current would flow through the circuit to operate the device. And when the key is open, जिस केस में key open रहेगा, then the circuit is called open circuit. तो उस केस में जो circuit है, that will called open circuit. This means that current would not flow through the circuit. जब circuit हमारा open है, circuit open है तो simple सी बात है कि जो current है वो flow नहीं करेगा. So the thing is that when the key is open, then the circuit is called open circuit. This means that current would not flow through the circuit. समझ में आया? Now the thing is, अब आती है बात circuit diagram actually होता क्या है? So it is a systematic diagram which represents the relative positions and connections of various circuit components represented by their symbols. Circuit diagram कुछ नहीं होता, simply एक systematic diagram होता है जो represent करता है relative positions and connections of various circuit components represented by their symbol. Simply, जितने भी हमारे circuit components होते हैं, उनकी position को, उनकी connections को जो represent करता है diagram, that is called circuit diagram. और जो representation होता है, वो circuit की components के symbols के through होता है. Clear? That a systematic diagram which represents the relative position and connection of various circuit components represented by their symbol. Is that clear? Now the thing is, what are the terms used in electric circuit? Electric circuit में जो terms use होते हैं, वो actually होते हैं. सबसे first आता है हमारा electric cell. It provides constant potential difference between two points. जो electric cell होती है, वो क्या करती है? वो कांस्टेंट इलेक्ट्रिक पोटेंशियल प्रोवाइड करती है कोई भी दो पॉइंट्स के बीच में. इज दैट क्लियर? दैट इलेक्ट्रिक सेल प्रोवाइड्स कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स. सेकंड टर्म आता है हमारा बैटरी. बैटरी इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर सेल्स कनेक्टेड इन सीरीज. दैट इज जो इलेक्ट्रिक सेल्स हैं
ऐसी ही दो या दो से ज्यादा इलेक्ट्रिक सेल्स को हम सीरीज में कनेक्ट कर दें तो जो कॉम्बिनेशन फॉर्म होगा दैट इज कॉल्ड बैटरी। तो सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं बैटरी इज द कॉम्बिनेशन ऑफ टू और मोर सेल्स कनेक्टेड इन अ सीरीज। तो सिंपली बैटरी भी क्या करेगी, इट विल ऑल्सो प्रोवाइड कॉन्स्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स। नेक्स्ट आता है हमारा कनेक्टिंग वायर्स, दे कनेक्ट डिफरेंट सर्किट कंपोनेंट्स। जितने भी हमारे सर्किट कंपोनेंट्स होते हैं उनको एक दूसरे से कनेक्ट करने का वर्क कौन करता है, कनेक्टिंग वायर्स करते हैं। इज दैट क्लियर टू यू दैट कनेक्टिंग वायर्स कनेक्ट डिफरेंट सर्किट कंपोनेंट। देन आता है हमारा इलेक्ट्रिक वॉल, दैट इज ऑल्सो अ सर्किट कंपोनेंट। इलेक्ट्रिक वॉल तो एज यूजुअल यू नो, तो ये भी एक सर्किट कंपोनेंट की तरह वर्क करता है। नॉर्मली ये डिटेक्ट करता है जैसे ही हम करंट फ्लो कराते हैं तो इलेक्ट्रिक वॉल्व के ग्लो होने पे हमें ऑब्वियसली पता चल जाता है कि जो इलेक्ट्रिसिटी है वो फ्लो हो रही है थ्रू द सर्किट। क्लियर। रेजिस्टर एंड रेजिस्टेंस क्या होते हैं, दे कंट्रोल करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट। सर्किट के थ्रू कितना करंट फ्लो हो रहा है इसको जो कंट्रोल करने का वर्क है वो रेजिस्टर या फिर वी कैन से रेजिस्टेंस करते हैं। इज दैट क्लियर, द रेजिस्टर और रेजिस्टेंस कंट्रोल्स करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट। नेक्स्ट आता है हमारा रियोस्टेट एंड वेरिएबल रेजिस्टेंस। रियोस्टेट एंड वेरिएबल रेजिस्टेंस का वर्क ये रहता है कि ऑब्वियसली ये क्या रहते हैं, ये वेरिएबल रेजिस्टेंस रहते हैं और वी कैन से पोटेंशियल डिवाइडर की तरह ये वर्क करते हैं। इज दैट क्लियर, दैट रियोस्टेट और वेरिएबल रेजिस्टेंस वर्क एज अ पोटेंशियल डिवाइडर। क्लियर हुआ आपको। इसके बाद हमारे टर्म आते हैं एमीटर, वोल्टमीटर एंड फ्यूज। तो जो हमारा एमीटर है दैट मींस इज करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट। सर्किट से कितना करंट फ्लो हो रहा है ये कौन मेजर करता है, ये एमीटर के थ्रू हम मेजर कर पाते हैं। इज दैट क्लियर टू यू दैट एमीटर मेजर्स करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट। एमीटर के बाद हमारा वोल्टमीटर आता है एंड इट मेजर्स पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। कोई भी दो पॉइंट्स के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस है ये कौन मेजर करता है, इट इज मेजर्ड बाय द वोल्टमीटर। इज दैट क्लियर टू यू दैट वोल्टमीटर मेजर्स पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स व्हाइल एमीटर मेजर्स करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट। क्लियर। नेक्स्ट आता है हमारा फ्यूज। फ्यूज इज सेफ्टी डिवाइस की तरह हम फ्यूज को यूज करते हैं, ये तो ऑब्वियसली हमने आगे भी स्टडी करेंगे और मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ इलेक्ट्रिक करंट में इसका काफी ज्यादा यूज है। डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट में मैं आपको बताऊंगी कि फ्यूज का यूज कैसे होता है एंड कौन कौन से कंपोनेंट से मिलकर फ्यूज एक्चुअली में बनता है। क्लियर। अभी के लिए आप ये समझ लीजिए दैट जो फ्यूज है वो एक सेफ्टी डिवाइस की तरह वर्क करता है। क्लियर। देन आते हैं हमारे ओपन की एंड क्लोज की। ओपन की ओपन द सर्किट, ओपन की क्या करते हैं सर्किट को ओपन कर देते हैं। सर्किट को ओपन करने का मतलब जो करंट है वो फ्लो नहीं होगा। इज दैट क्लियर। तो ओपन की क्या करते हैं सर्किट को ओपन कर देते हैं वायर। क्लोज की क्लोज द सर्किट, जो क्लोज थी की है वो सर्किट को क्लोज कर देते हैं। दैट इज क्लोज की के बाद में उसे हम यदि की को क्लोज कर देंगे तो जो सर्किट है उसमें करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। इज दैट क्लियर। नेक्स्ट होता है हमारा गैल्वेनोमीटर। जैसे हमारा एमीटर होता है, वोल्टमीटर होता है, ऐसे ही हमारा एक और डिवाइस रहता है दैट इज कॉल्ड गैल्वेनोमीटर एंड इट डिटेक्ट्स प्रेजेंस एंड डायरेक्शन ऑफ करंट इन द सर्किट। जो गैल्वेनोमीटर है वो ये डिटेक्ट करता है कि जो सर्किट है उसमें करंट की प्रेजेंस है या नहीं है, या फिर प्रेजेंस है तो जो करंट है उसकी डायरेक्शन क्या होगी। इज दैट क्लियर दैट गैल्वेनोमीटर डिटेक्ट्स द प्रेजेंस एंड डायरेक्शन ऑफ द करंट इन द सर्किट। नाउ द थिंग इज, मैंने अभी आपको बता दिया सारे जितने भी हमारे टर्म्स रहते थे, अब बताती है वही जो टर्म्स है वही जो कंपोनेंट्स है उनके सिंबल्स क्या होते हैं। तो अभी आप यहाँ देख सकते हो इलेक्ट्रिक सेल का सिंबल ये होता है। क्लियर। एक बार आप यहाँ पे देख रहे हो लॉन्ग है, एक स्मॉल है। जो लॉन्ग वाला है वो पॉजिटिव साइन को रिप्रेजेंट करता है और जो स्मॉल वाला है वो नेगेटिव टर्मिनल को रिप्रेजेंट करता है। बैटरी क्या होता है, बैटरी होता है कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स। क्लियर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेम जो हमारे सेल है उन्हीं के कई सारे कॉम्बिनेशन हमने लगाए हुए हैं और ये क्या फॉर्म कर रहे हैं, एक बैटरी फॉर्म कर रहे हैं। कोई भी की जो ओपन है वहां पे ऐसा साइन रहेगा, क्लोज में एक पॉइंट और बीच में लगा देते हैं दिस मींस कि जो सर्किट है उसमें जो की है वो अब क्लोज की हो गई। वायर जॉइंट का हम कैसे शो करते हैं, दो वायर के बीच में हम एक पॉइंट लगा देते हैं जिसके थ्रू ये शो करते हैं कि ये वायर जॉइंट है। वायर क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग, यदि कोई भी वायर बिना किसी ज्वाइनिंग के साथ एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तो उस केस में हम क्या करते हैं, एक स्ट्रेट वायर लगाएंगे, एक वायर को हम ऐसे
राउंड करके शो कर देते हैं, जिसका मतलब ये होता है दैट वायर इज क्रॉसिंग विदाउट जॉइनिंग। नेक्स्ट आता है हमारा इलेक्ट्रिक बल्ब। तो इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल ये रहता है, ठीक है। कोई भी हमारा रेजिस्टर है, रेजिस्टेंस आर का, तो रेजिस्टर को हम ऐसे जिगजैग वे में शो करते हैं। वेरिएबल रेजिस्टेंस को हम कैसे शो करते हैं, जिगजैग वे के ऊपर हम ऐसे एरो लगा देते हैं, ऐसे लगा दो या ऐसे लगा दो, डिपेंड्स ऑन यू। इस एरो का मतलब होता है कि जो रेजिस्टेंस है वो वेरिएबल है, क्लियर। एमीटर को कैसे शो करेंगे, ऑब्वियसली ए किससे थ्रू शो करते हैं, जिसमें नेगेटिव एंड पॉजिटिव टर्मिनल रहते हैं, और वोल्ट मीटर को हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं। समझ में आया? नाउ द थिंग इज, अब हमारा सेकेंड टॉपिक था इस सेशन का, दैट इज ओम्स लॉ। सो दिस लॉ वाज गिवन बाय जर्मन फिजिसिस्ट जियोन साइमन ओम इन द ईयर 1827। ओम्स लॉ जर्मन फिजिसिस्ट जॉर्ज साइमन ने दी थी, जो 1827 में दी थी। इट गिव्स द रिलेशनशिप बिटवीन करंट आई फ्लोइंग इन अ मेटेलिक वायर एंड पोटेंशियल डिफरेंस वी अक्रॉस इट्स टर्मिनल। ओम्स लॉ है वो क्या है, वो एक रिलेशनशिप है बिटवीन द करंट, जो भी एक मेटेलिक वायर के थ्रू करंट फ्लो हो रहा है उसके बीच में, पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में, क्लियर। दैट इज जो वायर के टर्मिनल्स हैं उनके बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है और वायर से जो करंट फ्लो हो रहा है, उन दोनों के बीच की जो रिलेशनशिप है वो ओम्स लॉ के थ्रू हमें पता पड़ती है, क्लियर। अकॉर्डिंग टू दिस लॉ द इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू अ कंडक्टर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड अक्रॉस इट्स एंड प्रोवाइडिंग द फिजिकल कंडीशंस रिमेन्स अनचेंज्ड। ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है किसी भी कंडक्टर के थ्रू, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टू द पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड अक्रॉस इट एंड, दैट इज जो पोटेंशियल डिफरेंस दैट इज कंडक्टर है उसके एंड्स के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है हमारा जो इलेक्ट्रिक करंट रहता है, प्रोवाइडिंग द फिजिकल कंडीशंस रिमेन अनचेंज्ड। और उसमें ये भी प्रोवाइडेड रहता है कि जो भी फिजिकल कंडीशंस है लाइक टेम्परेचर एंड प्रेशर है वो अनचेंज रहे। इज दैट क्लियर? द इलेक्ट्रिक करंट फ्लोइंग थ्रू अ कंडक्टर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड अक्रॉस इट्स एंड प्रोवाइडिंग द फिजिकल कंडीशंस रिमेन्स अनचेंज। एंड इफ वी इज द पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाइड अक्रॉस द एंड्स ऑफ द कंडक्टर थ्रू विच करंट आई फ्लोज, देन अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ V इज इक्वल टू आई आर, और वी कैन से I इज इक्वल टू V अपॉन R। सिंपली यदि V हमारा पोटेंशियल डिफरेंस है और I हमारा करंट है, तो दोनों के बीच में रिलेशनशिप क्या हो जाएगी, V इज इक्वल टू आई आर। क्यों? क्योंकि V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है I के, क्लियर। तो V इज इक्वल टू आई आर हो जाएगा, जहाँ पे R क्या होता है, R एक कॉन्स्टेंट रहता है, ओम्स लॉ कॉन्स्टेंट, एंड दैट इज कॉल्ड द रेजिस्टेंस ऑफ द सब्सटेंस। इज दैट क्लियर टू यू? Now the thing is that obviously इस formula से हमें दो चीजें clear है। First is that potential difference is directly proportional to the current। जो potential difference होता है वो current के directly proportional होता है। And second thing is that current is inversely proportional to the resistance। जो current है वो resistance के inversely proportional होता है। Is that clear to you? So the thing is that there is a note for you that if resistance is doubled, यदि हमने resistance को double कर दिया, then current gets half, तो जो current है वो half हो जाएगा, and if resistance is half, then current gets doubled, और यदि resistance को हमने half कर दिया, तो जो current है वो double हो जाएगा, is that clear? That if resistance is doubled, then the current gets half, and if resistance is half, then the current gets doubled. So obviously it's a time for challenging question mark. And today's question is, what are ohmic and non-ohmic conditions? You have to answer that what are ohmic and non-ohmic conductors. Ohmic and non-ohmic conductors kya hote hain? You have to answer that. And your time starts now. 1, 2, 3, 4, 5. Time's up. So, have you answered this in your mind? Let's check out. Actually, the conductors which obey Ohm's law are called ohmic conductors, while the conductors which do not obey Ohm's law are called non-ohmic conductors. Simply, वो conductors जो Ohm's law को obey करते हैं, उन्हें हम ohmic conductors कहते हैं, जबकि वो conductors जो Ohm's law को obey नहीं करते, those are called non-ohmic conductors. Is that clear to you? That the conductors which obey Ohm's law are called ohmic conductors, while the conductors which do not obey Ohm's law are called non-ohmic conductor. So, what did we learn today?
आज हमने क्या स्टडी किया? आज हमने इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में स्टडी किया, सर्किट डायग्राम के बारे में स्टडी किया, सर्किट से रिलेटेड जितने भी हमारे कंपोनेंट्स रहते हैं उनके बारे में स्टडी किया। अलोंग विद दैट हमने ओम्स लॉ के बारे में भी स्टडी किया। आई गेस दिस वाज एनफ फॉर दिस सेशन। इन नेक्स्ट सेशन वी आर गोना डिस्कस मोर अबाउट दिस चैप्टर। टिल देन